एक समय की बात है। मनुष्य प्रकृति के साथ संतुलन में जीता था। वह पेड़ लगाता, नदियों को साफ रखता और पशु पक्षियों का ध्यान रखता। पर धीरे धीरे उसने जंगल काटे, नदियां गंदी की और प्रदूषण फैलाया। तब प्रकृति ने जवाब दिया। बाढ़, सूखा और बीमारियां आने लगीं। मनुष्य को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने फिर से पेड़ लगाए, जल को बचाया और प्रकृति से प्रेम करना शुरू किया। तभी से दोनों में फिर से संतुलन बन गया।